अस्सलाम वालेकुम, हाय वीवर्स। आज मैं बनाने लगी हूँ कहवा। ये बहुत ज़बरदस्त बनता है। ये आजकल नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह जिनको होती है उनके लिए ये बेस्ट कहवा है। यहाँ पे मैंने लिया है अदरक, दालचीनी, लौंग, इलायची और पुदीना और लेमन। ये बहुत ज़बरदस्त कहवा बनता है। जिनको नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह होती है वो ये लाजमी इसको दिन में 3 दफ़ा इसको बना के पिए। उनका इंशाल्लाह उनको बहुत जल्द आराम आ जाएगा। चलो अब ये मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। मैंने यहाँ पे एक मग लिया है पानी का। मैं 1 कप बस बना रही हूँ ये, या 2 कप। चले 2 कप ये पानी ले लेते हैं और उसमें ये सारी चीज़ें मैं डालूँगी। 2 कप मैं कहवा बनाने लगी हूँ। यहाँ पे मैंने एक सॉस पैन ले लिया, इसमें ये पानी डाला है। ये फुल भर के मैंने डाला था। अब मैं एक और आधा डाल लेती हूँ ताकि ये हमारे 2 कप बन जाए। ये 1 कप मैंने और डाल दिया। यहाँ पे मैं लेमन एंड पे डालूँगी। बाकी ये सारी चीज़ें इसमें डाल देती हूँ। इलायची को मैं तोड़ के खोल के डालूँगी। बाकी ये अदरक, पुदीना और ये लौंग इसमें डाल देते हैं। लौंग मैंने एक ही लिया, ये एक ही काफ़ी होता है। अगर ज़्यादा बनाओ तो फिर उसमें ज़्यादा डाल दीजिएगा। ये इलायची को मैंने खोल के इसके वो डाला है। अब मैं इसको पकने के लिए रख देती हूँ। तकरीबन इसको मैं 15 मिनट इसको पकने के लिए रख देती हूँ। तो मैंने कहवा पकने के लिए रख दिया। अभी मैंने फुल आंच रखी हुई है। जब इसको बॉयल आ जाएगा तो फिर इसकी मैं आंच हल्की कर दूंगी। ये हल्की आंच पे इसका सारा फ्लेवर वगैरह निकल आएगा तो फिर ये बहुत मज़े का ये कहवा बनेगा और बहुत अच्छा होगा। सारे असर इसमें चले जाएंगे, सारी चीज़ों का पानी के अंदर, कहवे के अंदर। तो ये बहुत ज़बरदस्त कहवा बनेगा हमारा। ये चलें, इसको बॉयल आता है 1 दफ़ा तो फिर इसकी आंच मैं बिल्कुल हल्की कर देती हूँ। बहुत ज़्यादा हल्की भी नहीं करनी, मीडियम टू लो कर देती हूँ। फिर इसको कवर करके इसको छोड़ देंगे। चलें, इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो गया। अब मैं इसमें ये मेरे पास चाय पत्ती है। ये सिर्फ चुटकी सी मैंने चाय पत्ती इसके अंदर डालने लगी हूँ ताकि इसका कलर अच्छा सा आ जाए। इसमें जब अच्छे से बॉयल आ जाता है फिर इसकी मैं आंच हल्की कर देती हूँ। चला, इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। ये अब मैं इसका चूल्हा हल्का कर देती हूँ और इसको तकरीबन 15 मिनट तक इसको लो फ्लेम पे इसको मैं पकने दूँगी ताकि ये हमारा अच्छा सा कहवा रेडी हो जाए। मैंने इसको कवर कर दिया है। अब 15 मिनट तक 15 minutes later. 15 मिनट हो चुके हैं। ये देखें कहवा हमारा रेडी हो चुका है। ये देखें कितना ज़बरदस्त इसका कलर आ चुका है। अब मैं इसको कप में डालती हूँ। 1 कप में मैं चीनी डालूँगी, 1 चीनी के बगैर रखूँगी। चलो अब मैं इसको कप में डालती हूँ। कहवा हमारा रेडी हो चुका है। ये बहुत ज़बरदस्त कहवा बनता है। जिनको खांसी से नज़ला ज़ुकाम है वो ज़रूर इसको अपनी रूटीन में इसको शामिल करें। 3 दफ़ा दिन में इसको ज़रूर पिए, उनको बहुत जल्द आराम आएगा। और जिनको शुगर है वो इसमें शुगर ऐड ना करें, नहीं तो वो जो डाइट वाली जो शुगर होती है वो ऐड कर लें। तो जिसको नहीं है तो वो इसमें शुगर ऐड कर लें। और जिसका गला ख़राब है वो लेमन भी यूज़ ना करें। तो ये देखिए 1 कप में मैंने शुगर डाल दी है और 1 कप मैं वैसे ही रखूँगी। चलिए, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दिएगा कि देखें आपको ये इसका ये अच्छा लगा कि नहीं लगा। मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।